तो मैं हूं नीरज, आप मेरे चैनल देख रहे हैं नीरज गोस्वामी। दोस्तों आपका स्वागत है। और मैं बहुत टाइम के बाद वीडियो डाल रहा हूं, जो कि दिक्कत थी वो भी मैं आपको एक वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो मैं एक अलग से इसका वीडियो बनाऊंगा। तो अभी मैं वीडियो डालूंगा जो कि हमारा बहुत टाइम के बाद डालने वाला हूँ वीडियो। तो अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम है क्या है, किसकी वजह से हो रहा है, वो सब मैं आपको दिखाऊँगा। और आपकी गाड़ी के अंदर भी ऐसा ही प्रॉब्लम ना हो तो आप लोगों को भी ध्यान रखना है। तो ये मेरे पास है सिटी डीलक्स, जो कि दूध में चलती है। ठीक है, हमारी नॉर्मल भी गाड़ी ऐसे हो तो ये आपका पास कैरियल नहीं लगा होगा, तो हमारा ये वी पुटर्स ही होगा। तो ये गाड़ी के अंदर प्रॉब्लम क्या है मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पे जो कि एल पुटर्स हम लोग बोलते हैं, यहाँ पे पैर रखने की ये जगह है। तो इसके अंदर हुआ क्या है आपको मैं दिखा दूँ। यहाँ से चेसिस इसकी फट चुकी है, जो कि किसकी वजह से फटी है वो भी मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो, जो कि हमारा पैर रखने का जो फुटरस है, यहाँ पे वज़न आने की वजह से यहाँ से हमारा फुटरस जो है वो थोड़ा अंदर की साइड में चला जाता है। यहाँ पे इसका बोल्ट आता है, जो कि इसमें सब वेल्डिंग किया हुआ है। यहाँ पे एक बोल्ट आएगा जो कि हमारा ये गार्ड ये फिटिंग हो रहा है। तो यहाँ पे जो बोल्ट आता है 12 नंबर वाला, ये पूरा चेसिस के यहाँ पे खींचता है। तो जब भी हम लोग दो जन बैठते हैं गाड़ी के ऊपर, तो यहाँ पे पूरा बोल्ट आपको जूम करके दिखा दूँ। तो यहाँ पे पूरा आप लोग देख सकते हो पूरा घिस चुका है। तो नीचे से भी मैं आपको थोड़ा सा दिखा दूँ इसका, इस तरह से। तो ये वर्किंग करता है। यहाँ से जो चाकी इसकी बोल्ट बाहर निकलता है, जो कि ये है। तो यहाँ से पूरा इसका ये कट जाता है। तो आप लोगों को चलाने में आपको पता चल रहा होगा कि 2 जन बैठते हैं सवारी, तो उसके बाद आवाज़ सी आती है। तो आपको लगेगा हम लोग दूसरी कोई भी चीज़ देखेंगे, क्योंकि ये जब भी हम लोग मेन स्टैंड लगाएंगे तो ये एल पुटर से ऊपर चला जाएगा। ये हमारा टार्जन बार है जो नीचे चला जाएगा, तो हम लोगों को कुछ भी पता नहीं चलेगा। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हो ये कट चुका है। यहाँ से हम लोगों को पूरा वेल्डिंग करवाना पड़ेगा। ये पीछे से पूरा हिल रहा है, तो अभी हम लोग वेल्डिंग करेंगे। ये पूरा टूट जाएगा तो पूरा चिपिया हमारा टार्जन बार बोलते हैं उसको, वो पूरा नया डालना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये गाड़ी के अंदर यही दिक्कत थी कि इसकी वजह से ये हमारे यहाँ पे आवाज़ आती है, जो कि आपको लगेगा कुछ ऐसा घिस रहा है। तो यहाँ पे देखो आप। तो हम लोग इसको पूरा करवाएंगे वेल्डिंग। और आपकी गाड़ी के अंदर भी ऐसी कोई दिक्कत आए तो इसका ये पुटरस है, एल पुटरस हम लोग बोलते हैं। यहाँ पे आप लोग कोई भी एक टामी लगा के यहाँ पे इसको बाहर निकाल लेना, और यहाँ पे गैप होना चाहिए, जो कि आपको मैं अभी दूसरी गाड़ी के अंदर दिखा दूँ कितना गैप रहना चाहिए। तो ये आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये और भी थोड़ा अंदर है, ये उसको भी बाहर निकलना है। पुराने गाड़ियों के अंदर सब ये दिक्कत आती है, नए गाड़ी के भी अंदर आ सकती है। तो हम लोग आपको दिखा रहे हैं यहाँ से। तो अभी हम लोग करवाएंगे इसको वेल्डिंग, और आपकी गाड़ी के अंदर भी प्रॉब्लम ना हो वो भी ध्यान रखना। तो ये दोस्तों छोटी सी चीज़ है, पर हमारी गाड़ी में बहुत बड़ा नुकसान कर सकती है, हम लोगों को गिरा भी सकती है। जो कि ये सिंगल सीट के आप लोग चलाओगे तो आपको ज़्यादा आवाज़ नहीं आएगा, कभी कभी खड्डे में गिरने की वजह से आवाज़ आएगा। बाकी आप लोग 2 सवारी बैठोगे तो यहाँ से पूरा आपको लगेगा घिस रहा है, कुछ ऐसा आवाज़ आएगा। तो ये चीज़ को पहले ध्यान से देखना दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे ये घिसता है, ये घिसेगा तो आपका ऐसी हालत हो जाएगी, ये फट जाएगा, तो फिर हमारी गाड़ी कंट्रोल में नहीं हो सकती है। इसीलिए ये छोटी सी चीज़ के लिए भी मैं आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। तो आपकी गाड़ी के अंदर भी ऐसी कोई दिक्कत हो तो आप लोग चेक कर सकते हो, और इसको नहीं तो यहाँ से जुगाड़ लगा के ये इसको बाहर आप निकाल सकते हो। तो ये वीडियो इसीलिए मैंने बनाया था। तो दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, और सब्सक्राइब करना। बाजू में बेल आइकन का बटन को ऑन करना मत भूलना, क्योंकि मेरे नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिलेगी। तो हम लोग जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय माता जी।